These are the Sunstar Fairtrade Basmati rice fields. Nestled in the foothills of the Himalayas and irrigated by snow-fed rivers, this area is perfectly suited for growing high-quality aromatic and long-grain basmati rice. The Fairtrade Basmati paddy is harvested and thrashed manually to get the high-quality, tender and delicate grain. The Sunstar Federation was established in 2001 to help small farmers get their due returns. The fair trade principles have brought farmers together as a unit, showing them a way for solving their own problems themselves and also to build their overall capacity. The members of the federation jointly and democratically decide how best the fair trade premium can be utilized in socio-economic projects for the community. A major part of the fair trade premium here has been spent in building raised roads connecting the village and the fields. It has enabled farmers easy access to their farms throughout the year on tractors and bullock carts. निर्माण इसलिए किया था, इधर इसमें जो ये खेत है, इधर ये सारा ढाबा है, गहरी जगह, इसमें पानी रहता है बराबर। और ये जो रास्ता बनाया गया है, इस पर यहाँ पर ये एक टोल होती थी, रास्ता छोटा सा पटरी होती थी, उसके ऊपर से हम जो है निकलते थे और धस जाते थे बीच में। और वहाँ से जो अनाज हम निकालते थे, मजदूर हमारे यहाँ पर लाते थे रोड के ऊपर, तो हमें बड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो जब से हमारे साथ ये सनस्टार वाले जुड़े हैं, तब से हमें बहुत फ़ायदा हुआ है और हमें राशि दी गई रोड बनाने के लिए। तो हम 2001 से सनस्टार के साथ जुड़े हुए हैं और हमें बहुत फ़ायदा हुआ है इनसे। और हमें अब कोई दिक्कत नहीं है वहाँ तक खेत तक जाने की। हम आराम से वहाँ से यहाँ तक जो है अनाज घर तक ले जाते हैं ट्रैक्टर लाद कर। A boundary wall for primary school has been constructed. This keeps the children safe from stray cattle and outside vehicular traffic. आपने ये दीवारी क्यों बनाने को चुनी? ये ऐसा बच्चे बुच्चे पढ़ते थे यहाँ, मतलब सड़क रोड चलता है, कभी बच्चा पढ़ते नुकसान ना कोई हो जाए। हाँ जी, बच्चे ये बाहर नहीं जाते सड़क पे, और बच्चे ये दीवार के अंदर ही रहते हैं, अंदर ही खेलते हैं। और इससे यहाँ कुर्डी पड़ी हुई थी पहले, वो बहुत फ़ायदा हो गया हमें, कुर्डी उठ गई है गाँव वालों की, इससे हमें बहुत ज़्यादा फायदा है दीवार से, ये फिर टेरेड से बनी हुई है। A very small bridge serves a big purpose. It's built over a large drain, which was very difficult to cross during the monsoon flooding. Now, the farmers and their families have easy access to their fields all year round. आज ये पानी में तगड़ी तगड़ी तक जा कर रहते, परेशानी थे इस तो पानी तक। इसके बनने से आप इसके बनने तक जा नुआ अपना सुक्के में बुग्गी चला लो, ट्रैली चला लो, और अपना नुआ अपने घरों सुक्के से चले जा। What I have gathered from the farmers' view is that the major problem they are facing in this low-lying area is water logging and their access to the farms from the village after the monsoon. A bus stop shelter made with the money from the fair trade premium gives relief to waiting passengers in hot summers and monsoons. The banks of a stream have been fortified at several places with brick walls. This prevents further soil erosion and flooding into the fields. ये मेरे पीछे जो आप ये दीवार देख रहे हैं, ये फ्लो से मिलने वाली प्रोत्साहन राशि से सहदेवपुर क्लब ने बनवाई है, क्योंकि यहाँ बारिश के टाइम में ये नदी पूरी पानी से भर जाती है और ये सॉइल इरोजन होता है। तो सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करने के लिए सहदेवपुर क्लब ने फ्लो के प्रीमियम से ये पैचिंग, जो दीवार की पैचिंग है, ये बनाई है। इन द पास्ट पुअर क्वालिटी सीड gave below average crops, and these were picked up at low rate by local traders. Also, the farmers had to travel long distances to sell their produce. With better training in farming, supply of high quality seed and agri inputs, the Sunstar Fair Trade Initiative has helped farmers to escape from the vicious circle of poverty and debt. The Sunstar Fair Trade Federation
gives the farmers the assurance of a better price and organized procurement at their doorstep. Let's take a look at how life has changed after joining the Federation. जो बचत का पैसा अपनी खेती में भाई अपने कहीं कारोबार में किसी डंगर में या कोई हमारा रास्ता कोई खराब हो रहा हो भाई हम उसमें काम में ले लें सब इकट्ठे होकर तो हमें बहुत कुछ फायदा इस तो अजी दिक्कत हमें सही थी हमें यहाँ तक धान ले जाना भी पड़ा था कई कई दिन मेरे लग जाते और भाई खतरे की बात भी थी भाई यहाँ तक देखे वहां तक जाना पड़ता कहीं करनाल में कभी कहीं मंडी तो है ही नहीं यहाँ कोई पैदावार हो जाए जी 60-70 हज़ार की पहले मतलब 20-30 हज़ार की होती जब से जुड़िया जब से कुछ और ज़्यादा हो लगी बहुत कुछ कर लिया जी उससे मकान भी बना लिया ब्याह भी कर लिया पैदावार पर फर्क पड़ा जी खाद से फर्क पड़ा जो खाद आ जाए जो क्या जो भी कहें इससे फर्क पड़ा जी बहुत और जी क्या रहे बीज भी मतलब इससे अच्छा पैदावार हुई बच्चे बुच्चे पढ़ाए हाँ और ऐसा ये मकान मकान बनाया शादी शुद्धि करी इससे तो बहुत फायदे हो गए जी पहले तो यहाँ लोग बहुत दिक्कत थी जो बच्चे स्कूल में जाते उन्हें भी बहुत दिक्कत थी पैदल जाना पड़ा था दसन मुख वो जो छोटे छोटे बच्चे जाते उन्हें तो बुखार भी चढ़ जाता भाई दफ़ा वो स्कूल में जा पाते और साइकिल का कोई साधन नहीं था अब सड़क बनने से यहाँ से साधन बहुत हो गए सभी बच्चे अपना अच्छे तरीके से स्कूल जाते हैं आज मेरी मीटिंग में महिलाओं की भी सलाह ली जा महिला भी जा वहाँ से और ही पक्का गोला बना का जब माला चली जाऊंगी यहाँ से और क्या